बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू आवर चैनल शेफ़ MZM। आज मैं बना रही हूँ मज़ेदार सा पालक पनीर। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले वाटर मैं रख दूँगी बॉइलिंग के लिए। हम लोगों ने स्पिनच लेनी है, मतलब पालक 1 स्मॉल बंच, एंड देन मैं इसको ऐड कर दूँगी अपने बॉइल्ड वाटर में। थोड़ी देर बाद हम लोग इसको निकाल लेंगे, इसको एक सीव में ऐड कर लेंगे एंड देन उस सीव में डालकर हम लोग इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। एंड नाउ मैं पालक को चिल्ड वाटर में ऐड कर दूंगी। नाउ ऐड इट इन द ब्लेंडर एंड ब्लेंड इट। इस तरीके से बहुत फ्रेश और प्यारा ग्रीन कलर हमें मिलता है। नाउ मैं कढ़ाई में ऑयल डाल रही हूँ। Now we will add tomato 1, onion 1, ginger and garlic into the pot. अच्छे से इसको सौते कर लेना है। अब जब थोड़ा सॉफ्ट हो जाए हम लोग इसके अंदर हरी मिर्ची डाल देंगे 4 एंड इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। And now we will take it out in a plate. जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए हम लोग इसको ब्लेंडर में डाल के अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। इस तरीके का पेस्ट दिखेगा। Now in the same pan in which I made the paste, I will add oil. साथ साथ शामिल कर दूंगी रेड चिली पाउडर 1/2 टेबलस्पून, धनिया पाउडर मतलब कोरिएंडर पाउडर 1 टीस्पून, गरम मसाला 1/2 टीस्पून, हल्दी 1/2 टीस्पून, नमक ऐड करूँगी पर टेस्ट, ब्लैक सॉल्ट 1 पिंच, ब्लैक पेपर 1/2 टीस्पून, ज़ीरा क्रश्ड पाउडर 1 टीस्पून। ये ध्यान रखने के फ्लेम स्लो रखें वरना मसाला जल भी सकता है। नाउ आई विल ऐड दी ब्लेंडेड पेस्ट एंड इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। नाउ इन द सेम ब्लेंडर जिसमें मैंने पेस्ट बनाया था उसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल दूँगी एंड इसको इसके अंदर अच्छे से शेक करके पैन में ऐड कर लेना ताकि हमारा कुछ भी वेस्ट ना हो। आई विल ऐड दी ब्लेंडेड स्पिनच, मतलब जो पालक हम लोगों ने ब्लेंड किया था, इसको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। एंड आफ्टर इट कुक्स अ लिटिल बिट हम लोग इसके अंदर ऐड कर लेंगे कॉटेज चीज़ के क्यूब्स, कट करके हम लोगों ने इसके अंदर ऐड कर लेना है। चीज़ आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। गिव इट अ मिक्स एंड अब हम इसके अंदर डाल देंगे क्रीम 2 टेबलस्पून, अच्छे से मिक्स कर लेंगे एंड लेट्स टेक इट आउट इनटू अ प्लेट। अब मैं इसके अंदर क्रीम ऐड कर रही हूँ ताकि ये और खूबसूरत लगे। एंड जस्ट लाइक दैट हमारा पालक पनीर रेडी है। एंजॉय करें। Today's tip of the day is that to have a glowing skin, make a paste of almond oil, spinach and honey and apply it on your face. Thanks for watching. I'll see you in the next video.